একটা জিনিস দেখাবো, দেখো সবাই কি সুন্দর সানসেট দেখায়, আর আমি তোমাদের সানসেট দেখাচ্ছি আমাদের ছাদ থেকে। আহা, আর সানসেট দেখো সুন্দর লাগছে। অনেকে এমনি করে ফটো তোলে জানো তো, এই দেখো সান, এই দেখো সান, এই দেখো সান, কেমন লাগছে। দেখো আমাদের বাড়ির কাছে ছাদের এখানে কি সুন্দর ফুল হয়েছে, আরো কাছ থেকে দেখাতে পারলে ভালো হতো, বেয়ারাইজে আরো বেশি সুন্দর লাগছে গো দেখতে, কি দারুণ ফুল। গুড আফটারনুন এভরিওয়ান, সুস্বাগতম আপনি চ্যানেল পে, আপনাদের সবাইকে স্বাগত জানাই। আজকের দিনটি খুব সুন্দরভাবে আমাদের দিনের পরিক্রমা পুরো হোক। আর এইটা হচ্ছে আমার একটা পুরনো ছেঁড়া কুশন কভার, যেটা আমি দিল্লি ট্রেড ফেয়ার থেকে আমার বেটু যখন ছোট ছিল তখন গিয়েছিলাম এবং কিনেছিলাম। এই জিনিসটা এত সুন্দর না, দিস পার্টিকুলার পেন্টিং, দিস ইজ বাটিক, আই ক্যানট থ্রো ইট অফ বিকজ মুঝে বহুত আচ্ছা লাগা। আর ইয়ে মুঝে মিলা এক কার্টন কা ডব্বা, ইসমে মে ইয়ে লগা কে ফ্লাওয়ার ওয়েস হো ইয়া কুছ স্টোরিং কা কুছ সোচ রহি হু বনা লো, তো কুছ কুছ করতে হ্যায় না। ইসকো মেনে স্টেপলার পেন সে লগায়া, আভি মেরে পাস ইয়ে হ্যায় এক আগরবত্তি কা ডব্বা মিলা থা, ইয়ে ভি গিফট মে এক ছোটি সি প্যারি সি লড়কি নে গিফট কি থি, উসমে কুছ লেসেস মে ঘর সে লাই থি, वहां पे ये लेसेस बहुत सस्ता है, 10 रुपीज में मिलता है एक मीटर, थोड़ा सा लाई थी तो इसमें देखती हूँ कुछ हो सकता है तो, है ना। तो हम्बल वे से भी आप स्टाइलिश वे से सामान बना सकते हो, आप बहुत अच्छे से हम्बली अपने आप को सेटिस्फाइड कर सकते हो कि ये चीज मेरे पास नहीं है, नहीं ये चीज मैं कर सकती हूँ, मैं बना सकती हूँ, मैं खुद अपने बोलते है ना आइडियाज से, अपने छोटे छोटे कारीगरी से, अपने स्किल्स से, this is actually all these things are made in small scale cottage industries in India and many other places, wo cheez ko apne andar apne haathon se kuch kuch banao aur apne matlab inside your room, inside your home, inside your house you can make a beautiful world for yourself, hai na, chote cheezon se bhi acha cheez bana ke acha sa bana liya aisa lagega kahin se aap matlab koi boutique se laaye ho ya kahin se laaye ho, but actually it's your artwork. कैसे लगा हम्बल दीदी का सिंपल रेसिपी ऑफ लाइफ, है ना। सामान रखो एकदम बढ़िया लगेगा, वंस यू वांट टू डू समथिंग बहुत सारे आपको लगेगा कि क्या यार, इट्स नॉट क्या यार, इफ यू डू इट यू विल फील यार अच्छा लग गया, बढ़िया बन गया, सो दैट फीलिंग विच कम्स इनसाइड यू दैट इज सेटिस्फेक्शन, दैट फीलिंग दैट कम्स इनसाइड यू दैट इज सोलेस, दैट फीलिंग दैट कम्स इनसाइड यू इज ब्लिस एंड दैट मेक्स योर डे, है ना। और बाहर खूब बादल छाया हुआ है और गुरगुर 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 हो रहा है, आहा हा, कहीं एक कॉर्नर में सच में रख दो यार। देखो अब यहाँ पे कैसे लग रहा है, एकदम बढ़िया लग रहा है ना, ये बात देखो अलग से ना, पेपर मैशी केन जूट कार्डबोर्ड ये सब चीज ना मिलता जुलता है, ये सब चीजों को आप इकट्ठे रखो तो स्पेस में एक हार्मनी आ जाता है, हार्मनी ऑफ थिंग्स विच गो विथ ईच अदर, है ना, जो एक दूसरे के साथ टैली करता है ना, वो चीज बहुत जरूरी है। अपनी जगह को, अपना स्पेस को अपना बनाने के लिए कुछ तो अपना मेहनत करना पड़ेगा, है ना। तो चलो ফ্রাইডে উইকেন্ড শুরু কর, আর কিছুই নেই আজকাল দেখবে, এই গোল্ডেন কালারের এরকম এরকম যে জিনিসটা না এটা খুব ইন, তাই তো। এবার এই জিনিসটা, এই জিনিসটা এটা একটা পুরনো 149 রুপিজ এর ক্রিমের ডাব্বা, এটা একটা আমরা পেয়েছিলাম 99 স্টোর থেকে, এটা একটা পারফিউমের পুরনো ডাব্বা, এইটা দিয়ে আমি ভাবছি একটা ক্যান্ডেল স্ট্যান্ড বানাবো। এবার ঘরের যে র মেটেরিয়ালস গুলো আছে সেগুলো তো ঠিক করে থাকতে হবে, তবে তো বানাবো, মানে তোমার জিনিসগুলো যদি তুমি না পাও তো বানাবে এটা কি, মানে সবসময় তো একই ধরনের জিনিস, সেম কাইন্ড অফ থিংস ইউ ক্যানট মেক, ডিফারেন্ট থিংস ইউ ওয়ান্ট টু মেক অ্যান্ড ইউ স্টার্ট ফিলিং ইউ নো ভেরি হ্যাপি অ্যাবাউট ইট। তো হোয়াট আই এম ট্রাইং ইজ আই এম ট্রাইং টু মেক আ ক্যান্ডেল স্ট্যান্ড, অ্যান্ড ইন বিটুইন হোয়াইল আই মেক দিস ক্যান্ডেল স্ট্যান্ড আই হ্যাড সেন্ট আ ভিডিও about a store known as DIY store which has opened near our residence, so you visit the store
Somehow that video got deleted. You visit the store and by that time I finish off doing this. है ना? कुछ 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 करती हूँ. जो मेरे पास पड़ा हुआ है सामान उसी से कुछ बनाने की कोशिश करती हूँ. है ना?
जब तक आप लोग वो वीडियो देख के आए तब तक मैंने इसको वो कर दी हूँ. आई हैव कवर्ड इट विद अ पेपर, रैपिंग पेपर सिंपल, एंड दिस आई एम ट्राइंग टू डेकोरेट द डब्बा, है ना. तो थोड़ा जो मेरे पास है उसी में कुछ कुछ करती हूँ. ये फ्लावर्स है प्लास्टिक, ये भी कोशिश करूंगी यूज करने का. देखो मैं और एक चटनी का जो डिब्बी है ना ये भी ले आई हूँ, बिकॉज दिस इज ऑल्सो फ्लावर्स इन इट. आई हैव पेंटेड फ्लावर्स इन दिस, तो दिस विल कोऑर्डिनेट विद दिस. और भगवान जी के पास रख दूंगी तो मन का भी शांति मिलेगा, है ना. देखो कैंडल स्टैंड तो इस तरह से बढ़िया बना है, ओवरलुक माय वर्कशॉप. एंड इधर कुछ डालना है बिकॉज दिस फिनिशिंग इज नॉट कमिंग वेल, तो ऐसे ही थोड़ा थोड़ा कुछ कुछ करना पड़ेगा. देखो इसको और बेटर बनाने के लिए ना ये फ्लावर्स में मैं थोड़ा थोड़ा ऐसे बना दू, इधर अंदर में थोड़ा. प्लीज ओवरलुक माय फिंगर्स, यहाँ पे स्किन ड्राई हो रहा है बहुत. इस तरह से बना दी हूँ. एंड दिस इज द ओवरऑल लुक ऑफ द कैंडल स्टैंड. कैसे लगा? घर के सामानों से भी कुछ कुछ बन सकता है, बढ़िया बन सकता है, मन को भी शांति मिल सकता है, बिकॉज यू आर बोइंग इन फ्रंट ऑफ द ऑलमाइटी एंड यू आर डूइंग समथिंग दैट इज व्हेन यू आर गोइंग टू प्रे टू द ऑलमाइटी. तो अच्छा लगता है ना, ऐसे चीज बना और हैप्पी हो जाओ. है क्रीम के डब्बा, है परफ्यूम के डब्बा, है सिंपल क्रॉकरीज विच यू कैन रीयूटिलाइज लेटर. ये भी आप निकाल के बाद में रीयूटिलाइज कर सकते हो, बट अभी आप एक अच्छा सा कैंडल स्टैंड बना के घर को सजा सकते हो. एंड विद दिस नोट वी एंड आवर डे टुडे. कैसे लगा आपको बताना. मतलब कभी इधर उधर जाते हैं तो घर में कुछ नहीं बनाते, ऐसे नहीं है. जब बनाते हैं एज आई वॉज टेलिंग यू, जो रॉ मटेरियल्स चाहिए वो अच्छे से मिले ना तो बढ़िया सा बनता है. एंड अगर आप मेरी चैनल पहली बार देख रहे हो तो प्लीज बी काइंड इनफ टू सब्सक्राइब, दिस इज माय हम्बल रिक्वेस्ट. और अगर आप देख चुके हो तो मेरे फैमिली हो, हम लोग सब मिलके एक फैमिली है. एंड थैंक यू वंस अगेन. तो आज के डे को इस तरह से कंप्लीट करते हैं, वेट कर रहे हैं और एक अच्छे से नाइस ब्यूटिफुल से डे के लिए, है ना. बाय बाय, सी यू वंस अगेन. जय श्री कृष्ण, आओ जो टाटा. देखो ये जगह कैमन लग जाओ, दिस पर्टिकुलर कॉर्नर इन द किचन लुकिंग. वी हैव अ स्मॉल किचन, वी डोंट हैव टू मच ऑफ स्पेस टू यू नो कलर अप और यू नो गिव अ मोर एनहेंसिंग लुक. बट वॉट एवर वी हैव वी ट्राई एंड डू समथिंग समथिंग, है ना. तो इस तरह से देखो कैसे लग रहा है, बहुत ही सिंपल. वैसे ये टाइल टूटा हुआ है एक्चुअली, फिल्लो को बढ़िया, इट्स अ ब्रोकन टाइल, उसको कलर कर दिया और किचन को सजा दिया, है ना. तो घर के चीजों से किचन को थोड़ा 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 करके कुछ कुछ बन सजा के अच्छा बना दिया. चलो बाय बाय वंस अगेन, सी यू इन द नेक्स्ट ब्लॉग. खूब खुश रहना, स्माइलिंग रहना, एंजॉय करना, मजे से रहना, है ना. चलो टाटा.